हाँ जी, राव साहब ले आए हैं जी ये जंगल में। ठीक हो गया जी। राव साहब टाइम क्या है? टाइम रख दिए। हाँ, टाइम छोड़ दो। टाइम न छोड़ दिए। अच्छा जी, राव साहब बोल रहे हैं जी टाइम न छोड़ दे और जंगल में दुआ कर, अल्लाह ला कर आज है राव साहब। लो जी, राव साहब की कॉल आ गई है तो राव साहब जो से अपनी कार पे मसरूफ़ हो गए हैं। ठीक हो गया। और रोड जो है चल रहा है। अभी हम जा रहे हैं कैफ़े पर करनी है मशीन ठीक। ये टूल्स वगैरह उठा लिए हैं, कैफ़े पर पहुंच आए हैं। ये इधर भाई ये माहौल है इसका। और ये जो है जूस वाला, चाय वाला, वाह नाम भी बहुत प्यारा है। हम आ गए हैं जी कैफ़े पर, कैफ़े 8024। इस कैफ़े पर हमने जो है मशीन देखनी है। ये मशीन के पास आ गए हैं। ओह हो, मशीन की हालत देखें भाई, मशीन की हालत देखें। जो मशीन सर ओह ये देखें भाई, चूहों ने तबाही मचाई हुई है। चूहों का घर था ये। और जो है राव साहब के पास नहीं आ रही मशीन। ये देखें, ओए होए, ये देखें प्रॉपर डीस्केलिंग सर्विस, यानी कि इस पे 2 दिन लगेंगे इसको बिल्कुल ओके करने में। और ये जो है इनका कैफ़े है। देखें ये मशीन पड़ी हुई, मशीन हालत में ठीक लग रही है, गुजारे लायक है। बहरहाल अंदर से कुछ नहीं है, ये फारिग है मशीन। राव साहब विज़िट करते फिर रहे हैं इनके कैफ़े का, इनकी दूसरी ब्रांच का। अब दूसरी ब्रांच पर जाने लगे हैं। उधर जाकर देखेंगे कि क्या मसला दूसरी मशीन में आ रहा है। दूसरी मशीन पर ओए होए, दूसरी मशीन भी भाई इससे भी बदतर है। ये उसकी हालत देख लें। इसकी वायरिंग शेयरिंग सारा कुछ ओके है, बट ये भी जो है सर्विस होगी। ये देखें, ये इसकी हालत है। इन भाइयों का कहना है कि ये मशीन जो है हमने तकरीबन 5 साल से सर्विस तक नहीं करवाई, कोई काम नहीं करवाया, और आज ये जवाब दे गई है। तो लिहाजा राव साहब के जो है मशीनें पास आ गई हैं। अब राव साहब इनसे बैठ कर डिस्कस करेंगे कि भी ये जो मामलात हैं, मशीनों या तो चेंज करें, मशीनें बहुत थकी हुई हैं, और ये मशीनें ना ही रखें तो ज़्यादा बेहतर है। क्योंकि मशीनों आगे सीज़न आ रहा है, सर्दी स्टार्ट है, आगे जो है सीज़न शुरू होने वाला है। साथ ही साथ मैंने अपना भी लुक दिखा दिया आपको। और इस काम को फॉलो करें, लाइक करें।